रक्षस्थल नित्यवास रसिकां तत्क्षान्ति संवर्धिनीं पद्मालंकृत पाणि पल्लव युगां पद्मासनस्थां श्रियं नमो वेंकटेशाय इप्पोळुदु नाम तिरुच्चानूरिले श्री पद्मावति तायारुनुडैय तिरुकल्याण महोत्सवत्तै सेवित्तुकोंडु कंडु कळित्तुकोंडु आनंदमाय इरुक्किन्रोम। अळगिय वडिविनल आनंदमे वडियुडैयवळ एप्पोळुदुम तन्नै अंडिय भक्तर्गलक्कु अनुग्रहं सेवदै अरुल पुरिवेदै हिदत्तये सेवदै तन वड़क्कमागे स्वभावमागे वैत्तुकुंडु नम्मै अरुल सेयुं पद्मावति तायारुनुडैये तिरुकल्याण महोत्सवत्तै नाम सेवित्तुकोंडिरिक्किन्रोम। इदो तिरुकल्याण उत्सवत्तिर्क्कु अंगमागे पुण्याह वाचनम् नडत्तप्पेडुगिन्रदु। अळगिय कुंभत्तिले मावळैयुम् तेंगायुम् मंगळकरमान वस्तुक्कळुम् वैक्कप्पेट्टु अर्चक स्वामिगळ् अळगाग पूजैयै नडत्तुगिन्रार्। नम्मुडैय परम भाग्यम् इंद वेंकटेश्वरा भक्ति चैनलिन उदवियोडु नाम वीटिलिरुंदपडिये नम वीट्टुकूडत्तिलिरुंदपडिये तायारुनुडैय तिरुकल्याण उत्सवत्तै आनंदमाग सेविक्कुम भाग्यत्तै पेट्टिरुक्किन्रोम। इंद तायार तक्षांति संवर्धिनीं एंड्र कूरियपडी एम्बेरुमानुडैय क्षांति पुरुक्कुम तन्मयै பொறுத்தருளும் தன்மையை அதிகரித்துக்கொண்டே இருக்கின்றாராம் நம் பத்மாவதி தாயார். காரணம் என்னவென்றால், சுவாமி தேசிகன் அருளும் பொழுது மானாதீத பிரதித விபவாம் மங்களம் மங்களானாம் என்று அருள்கிறார். அதாவது தாயாருடைய வைபவம் இவ்வளவுதான் என்று யாராலும் கூற முடியாதாம். அப்படிப்பட்ட மகாத்மியத்தை உடையவர் நம் பத்மாவதி தாயார். மங்களங்களுக்கெல்லாம் மங்களமாக எழுந்தருள் இருக்கின்றவர் நம் பத்மாவதி தாயார். எப்பொழுதும் மங்களம் மங்களம், சுபம் சுபம், அதை தவிர்த்து வேறு ஒன்றுமே தெரியாதாம். தான் எப்படி சர்வமங்கள பாக்கியதையை உடையவராக இருக்கின்றோமோ அதே மாதிரியாகவே தன்னை அண்டியவர்களுக்கெல்லாம் கல்யாணத்தை அருள வேண்டும், மங்களத்தை அருள வேண்டும். அதற்காக எல்லாம் செய்யப்படுகின்றது. ஹந்தம் ஜிகாகும் சதேதாம் அபேதி அருணா பரா பர்தா பரா ஆம் ஜா துவாம் ஜா வருத்ரான் நிதேவர் அன்னோ சமிதே பகோவா சனி ஜைரி சனி आरातिवाचितो चद्रे महान्विते नवोऽसौ सदैव भद्रा इन्द्रस्य
अंबाले अंबिके नामा काजना सोदे अश्वकायत प्रणीजवं अतेना उष्णा मन्यते सूद्रायत हरे चिर्या जराना आजाधना यदि अंबाले अंबिके ना काजना सोदे यम यका सकुंतिका जलकुलंबे अंबाली अंबिके जपति का जना सुगा माता जाते आग्रह सुलामी दे ेग्रवर्णुष्टाजनाजनाहेरणाजनाहेरणेवातस्मी हमारो गायत्रो जागते ना छंदो इंद्र प्रिया तथा पुनः अश्व वर्तयामसी आजे आजे यथा ोचना दिवे जागंता
अन्यदन्यते अन्यते सामा भवति मनुष्य
ோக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 
ृशते प्रजापतिजा पूर्वेशुआ पूर्वा पूर्वा इंद्रेजा सृजन्ति सृजन्ति सृजन्ति
संवत्सर संवत्सर वीति पते तो आर्तिम ये अर्चेजो पौर्णमास्यो उत्सृजन्ति सृजन्ति संवत्सरा येतु संवत्सरा ततो दानमिच्युतो तदति ततो अन्विति सत्रिणः उदिति अनन्ति नार्तिमो येति अर्चन्ति पौर्णमासयति पौर्णमासे वै देवानां सुतः இப்பொழுது பத்மாவதி தாயாருக்கு மாங்கல்ய தாரணம் ஆக வேண்டும். சுபமான மாங்கல்ய தாரணத்தை செய்வதற்காக அர்ச்சக சுவாமி மாங்கல்யத்திற்கு ஆராதனம் பூஜை செய்கின்றார். பெருமாளுடைய திருவடி வாரத்திலே இந்த திருமங்கல்யத்தை வைத்துக்கொண்டு ஆராதனம் செய்கின்றார். காரணம், நம் பத்மாவதி தாயார் கல்யாணானாம் அவிகல நிதிஹி, மங்களங்களுக்கெல்லாம் தோஷமற்ற புதையல் மாதிரி இருப்பவர் நம் பத்மாவதி தாயார். அந்த தாயாருக்கு, மங்களகரமான தாயாருக்கு, கல்யாணமே வடிவிலான தாயாருக்கு பெருமாளுடைய திருவடி வாரத்தில் இந்த திருமங்கல்யத்தை வைத்து ஆராதனம் செய்து அவருடைய அனுமதியின் பேரில் அர்ச்சக சுவாமிகள் தாயாருடைய கழுத்திலே மாங்கல்ய தாரணம் செய்யப்போகின்றார். ஏனெனில் நித்யைவேஷா ஜெகன்மாதா விஷ்ணோகோ ஸ்ரீஹி அனபாயினி என்பதாக விஷ்ணு புராணம் அழகாக ஓதுகின்றது. இந்த பத்மாவதி தாயார் எம்பெருமானை விட்டு எப்பொழுதும் அகலாதவள். எம்பெருமானுடனேயே எப்பொழுதும் எழுந்துள்ளிருந்து இந்த ஜகத்துக்கெல்லாம் மாதா தாயார் ஜெகன்மாதா பிரிக்க விஷ்ணோகோ விஷ்ணுவான எம்பெருமானுக்கு பிரிக்க முடியாதவளாக எப்பொழுதும் எழுந்துள்ளி இருக்கின்றாள். அது எதற்கென்றால், அகல்களே நிறையுமென்று அலர்மேல் மங்கையுரைமார்பா என்ற நம்மாழ்வார் கூறியது போல, நான் உன்னை விட்டு அகலமாட்டேன். காரணம் என்னவென்றால், பக்தர்களெல்லாம் உன்னை சேவிப்பார்கள், நமஸ்கரிப்பார்கள். உன்னை நமஸ்கரிக்கும் பொழுது நீ அவர்களுடைய தோஷத்தை பார்த்து சிக்ஷித்து விட்டால், தண்டனை கொடுத்து விட்டால் எவ்வளவு கஷ்டம். அதற்கு அது கூடாதாம். இங்கு இதோ நம்மை ரட்சிப்பதற்காகவே தாயாருக்கு திருமங்கல தாரணம் ஆகப்போகின்றது. ஜகத் ரக்ஷண ஹேதவே, ஜீவ ரக்ஷண ஹேதவே, ஜகத்தையெல்லாம் ரட்சிக்க வேண்டுமாம். பிரபஞ்சத்தை ரட்சிக்க வேண்டும், பிரபஞ்சத்தில் உள்ள ஜீவராசிகளையெல்லாம் ரட்சிக்க வேண்டும். அந்த காரணத்திற்காக
பெருமானுடைய திருவடிவாரத்தில் ஆராதிக்கப்பட்ட திருமங்கல்யத்தை இதோ அர்ச்சக சுவாமிகள் தாயாருக்கு சாத்துகின்றனர். சித்தரி பெண்ணி கொடுக்கு சேரி சூத்தமு முக்கி சதமதமுலை புன்னாடட்டா சித்தரி பெண்ணி கொடுக்கு சேரி சூத்தமு முக்கி சதமதமுலை புன்னாடட்டா சித்தரி பெண்ணி கொடுக்கு சேரி சூத்தமு சேரி சூத்தமு కసుగాటు చీతలెల్ల కందము గానీ
ज्युदालेकविकोसच्चरत्रस्वमेतस्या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 ज्युदालेकविकोसच्चरत्रस्वमेतस्
वेद शाखाया
पुण्येन गन्धेन भगत परिगृह्णाति षड्वैर्वा भवन्ति ब्रह्मवर्चसस्यावरुद्धिराः तेजसोऽवरुद्धि षड्बालसाः समपीठस्यावरुद्धि एकविंशतिः सम्पद्यन्ते एकविंशतिर्वै देवलोकाः द्वादशमासा पञ्चर्धवः त्रय इमे लोकाः सर्वाधिकविंशसुवर्गो लोकः स्वर्गस्य लोकस्य समज्ञै शतं पशवो भवन्ति यथायुर्पुरुषदेन्द्रियः आयुष्येवेन्द्रिये प्रतिष्ठति सर्वं वास्तवेत्याप्नोति अपरिमिता भवन्ति अपरिमितस्यावरुद्धै ब्रह्मवाचिनोति कस्मात् सत्यात् दक्षिणतोऽन्येषाम् पशूनाम भजन्ति उत्तरतः स्वस्येति वारुणो वास्तः एषामै वरुणस्यति एषाम् पशूनाम भजति वरुन्धे सञ्जनोति अप्सुजो निर्वाश्वः अप्सुजो वेदसः यो नो प्रतिष्ठा भगति पुरस्तात् प्रत्यञ्चम् तु परञ्चिनोति पश्चात् प्राचीनम् गोमृगम् एषाल्लोकानामभिजित्ये आत्मनाभिजुहोति सात्मानमेवेन गोसतनम् करोति सात्मस्मिल्लोके भवति एवम् वेद अधोऽवसरेऽवधारान्ते किलु वर्तागस्वाहा संवत्सरो वायिलु वर्तः परिवत्सरो बलिवर्तः संवत्सरादेव परिवत्सरादागुरवरुन्धे आयुरेवास्मिन्दुधाति तस्मादश्वमेधयाचि चलसामल्लोकमेधि एकविंशोऽग्निर्भवति एकविंशस्तोमः एकादशयूपाः यत्समासान्नमवरुन्धे यत्र सयूपा भवन्ति अक्षरा विराट् अन्नम् विराट् चारैवान्नाच्चमवरुन्धे एकादशः तन एवैनान्तेन ओन्माहुतमुत्तमान्योतिमेवाहुतिः अस्यामेव प्रतिष्ठति नारायणादिविद्महे वासुदेवानि धीमहि नो विक्रम्यज्योतया स्वाहा महादेवीज विद्महे विश्वपत्नीज धीमहि अन्नालक्ष्मीज्योतया स्वाहा அலனீலு மங்கப்ப
वेंकटेशं ननाथो दनाथ सदा वेंकटेशं स्मरामि स्मरामि हरे वेंकटेश प्रसीद प्रसीद प्रियं वेंकटेश प्रयच्छ प्रयच्छ।